हेलो एंड वेलकम टू फ्लेवर्स ऑफ माय किचन। मैं हूं सना और आज मैं शेयर करूंगी रमज़ान और ईद उल फित्र पे बनाने के लिए बहुत ही स्पेशल शाही बिरयानी रेसिपी। तो बहुत यूनिक, बहुत डिफरेंट और बहुत मज़ेदार बनती है ये बिरयानी। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इस मज़ेदार सी बिरयानी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चावल को भिगोना होता है। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है 500 ग्राम एक्स्ट्रा लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस। तो ये बिरयानी राइस है और कप में ये 2 कप है और इसे मैं बहुत अच्छे से वॉश कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने 2-3 पानी बहुत अच्छे से चावल को वॉश कर लिया है। अब ये क्लीन हो गई है। अब मैं इसे रेस्ट पे छोड़ दूँगी तकरीबन 1 घंटे तक। तो अब हमें सेकंड स्टेप में चिकन को मैरिनेट करना है। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है चिकन। तो चिकन मैंने लिया हुआ है 750 ग्राम और ये इसको मैंने बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हमें चिकन के लिए कुछ मसाले चाहिए। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है पुदीना, साथ में मैंने लिया हुआ है हरा धनिया, 2 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है जिसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है, 12 से 15 मैंने लहसुन की कलियां ली हैं और 5 हरी मिर्चें ली हैं। तो अब मैंने यहाँ पे एक पैन लिया हुआ है, इसमें मैं 1 टीस्पून ऑयल डाल रही हूँ और इस ऑयल में डाल दूंगी मैं चॉप किए हुए अदरक और डालकर इसे सौटे कर लूँगी। साथ साथ में डाल दूंगी मैं लहसुन की कलियां और इसे भी डालकर सौटे कर लूँगी। तो ये हो गई हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को मैं तोड़कर डाल रही हूँ। साथ साथ में हरा धनिया डालूँगी, पुदीना के पत्ते डालूँगी और इन सभी हरे मसालों को डालकर अच्छे से सौटे कर लूँगी। तो ये निकाल लिया है मैंने, ये हो गई हैं। अब मैं इनको ग्राइंड कर इसका पेस्ट बना लूँगी पानी के साथ में। तो ये हरा मसाला रेडी हो गया है। साथ में हमें चाहिए कुछ और मसाले। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है सूखी हुई नारियल जिसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है, 6 बादाम लिया है, उसका छिलका हटा लिया है और यहाँ पे मैंने लिया हुआ है मावा। तो मावा मैंने 25 ग्राम लिया हुआ है। साथ में मैंने आधा कप दूध लिया हुआ है। तो इन सारे मसालों को हमें ग्राइंड कर लेना है दूध के साथ में और ये पेस्ट रेडी कर लेना है। अब हमें चाहिए ज़ाफ़रान की कुछ स्ट्रैंड और यहाँ पे चाहिए दूध। तो 2-3 टेबल स्पून दूध है, उसमें मैं ये ज़ाफ़रान के स्ट्रैंड डाल दे रही हूँ और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर दूंगी। तो ये केसर वाला दूध रेडी हो गया है। अब मैंने यहाँ पे लिया हुआ है 15 से 20 सफ़ेद मिर्चें, इन्हें कूट कर इसका पाउडर बना लूँगी। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो रेगुलर काली मिर्चें भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हैं सारे चिकन में जाने वाले मसाले। तो अब मैंने लिया हुआ है एक बड़ा बोल, इसमें मैं चिकन पीसेस डाल दूँगी। चिकन पीसेस का पानी बिल्कुल अलग हुआ है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ योगर्ट यानी कि टंगा हुआ दही। तो 2 टेबल स्पून दही डाला है मैंने और दही डालकर चिकन को बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये स्टेप बहुत इम्पॉर्टेंट है। इस बिरयानी की ख़ास बात है इसकी चिकन की मैरिनेशन बहुत अच्छे से होती है। तो चिकन को बहुत अच्छे से मैरिनेट करना है। तो फर्स्ट स्टेप में दही के साथ ये चिकन मैरिनेट हो चुकी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला और नमक। तो ये गरम मसाला पाउडर और नमक डाल दूँगी और इन दोनों के साथ में भी साथ में डाल दूँगी मैं ये सारा हरा मसाला पेस्ट जो मैंने लहसुन, जिंजर, हरी मिर्ची, पुदीना और धनिया के साथ रेडी किया हुआ था। तो ये सारे मसालों के साथ में चिकन को बहुत अच्छे से मैरिनेट कर दें। बहुत अच्छे से मिक्स करें, बिल्कुल चिकन के पीसेस पे सारे मसाले की कोटिंग अच्छे से होनी चाहिए। अब साथ में मैं डाल दूँगी ये वाइट पेस्ट जो मैंने नारियल, बादाम और मावा और दूध के साथ में रेडी किया था। इसे भी डालकर मिक्स कर दूंगी। हमें एक एक मसाले डालने हैं और फिर डालकर इसे बहुत अच्छे से चिकन के साथ में मैरिनेट कर देना है। तो ये रेडी हो गई है। अब मैं इस पर डाल रही हूँ कसूरी मेथी, इससे बहुत ही खुशबू बहुत अच्छी आती है। और साथ में डाल दूंगी फ्रेश क्रीम। तो 2 टेबल स्पून फ्रेश क्रीम डाला मैंने। अब मैं यहाँ पे सफ़ेद मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ और साथ में डालूंगी ये केसर वाला दूध। तो देखिए कितना खूबसूरत कलर आ गया है। तो 2 टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं और वापस से डालकर चिकन पीसेस पे बहुत अच्छे से मिक्स कर दूंगी और ढक्कन लगाकर इसे रेस्ट पे छोड़ दूंगी। तकरीबन 1 घंटे तक हमें इसे अच्छा रेस्ट देना है। तो जब तक चिकन रेस्ट हो रही है तब तक आलू को मैंने इस तरह से मोटा मोटा काट लिया है
और यहाँ पे मैंने प्याज भी काट कर रखा है स्लाइस्ड में। तो अब मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम करने को रखा हुआ था, इसमें मैं स्लाइस्ड आलू डाल रही हूँ और इसके ऊपर से नमक स्प्रिंकल कर दूंगी और आलू को गोल्डन फ्राई कर लूँगी। तो इस तरह की गोल्डन सी आलू को निकाल लें। अब उसी ऑयल में मैं प्याज फ्राई कर रही हूँ। तो हमें अनियन को फ्राई कर लेना है, बिल्कुल ब्राउन कलर आने तक अनियन को फ्राई करना है, गोल्डन ब्राउन। तो ये हमारी अनियन गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब मैं इसे बाहर निकाल लूँगी। तो ये देखिए आलू भी गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, ऑनियन भी रेडी है, बहुत क्रिस्पी फ्राई हुए हैं ये। अब ये हमारी चिकन भी बहुत अच्छे से रेस्ट हो चुकी है। तो उसी पैन में जिसमें मैंने प्याज को फ्राई किया था, आधा प्याज मैंने उसी में छोड़ दिया है और उसी में मैं चिकन पीसेस डाल रही हूँ जो अच्छे से मैरिनेट हो चुके हैं। तो ग्रेवी के साथ में ही सारे मसाले लगे हुए हैं और मैं इस ऑयल में डालती जा रही हूँ। तो अच्छे से डाल दें, सारे मसाले भी अच्छे से डाल दें, इसमें बराबर से चलाएं इसे। प्याज की बहुत अच्छी सौंधी सी खुशबू आ रही है। और अब मैंने उसी पैन में थोड़ा सा 1 कप पानी लिया है और पानी डालकर सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर कर उसी में डाल दूंगी। और अब मैं चिकन पीसेस को अच्छे से स्टर दे रही हूँ और हाई फ्लेम पे लिड लगाकर चिकन को कुक करूँगी। तकरीबन 15 मिनट बाद मैंने लिड हटाकर देखा तो चिकन बहुत अच्छे से हल्की खुश्क हो रही है, पानी ड्राई होना शुरू हो गया है। तो कसर बाकी है, अभी चिकन पीसेस अभी और अच्छे से कुक होंगे। तो इसे हमें लिड लगाकर अभी और कुक करना होगा। तो जब तक चिकन पक रहे हैं मैं चावल पका लेती हूँ। तो यहाँ पे चावल बहुत अच्छे से सोख हो चुकी है, जिसे मैंने 1 घंटे पहले भिगो दिया था। तो ये बहुत अच्छे से सोख हो चुकी है। इसमें जाने वाले कुछ मसाले हैं खड़े। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है 2-3 तेज़पत्ता, 2 लौंग ली है मैंने, 2 दालचीनी ली है, शाही ज़ीरा लिया है मैंने और 2 हरी इलायची ली है। अब ये सारे खड़े मसाले को मैं उबलते हुए पानी में डाल दूंगी। साथ में डालूंगी नमक और इसमें डाल दूंगी मैं भिगोए हुए चावल। और इस चावल को हमें अच्छे से कुक कर लेना है। 95% तक हमें चावल कुक कर लेना है, बिल्कुल कनी थोड़ी रहनी चाहिए। ऑलमोस्ट चावल को हमें कुक कर लेना है। तो जब तक चावल पक रही है मैं चिकन देख लेती हूँ। तो चिकन बहुत अच्छे से ड्राई हो गई है, इसका जो रोगन है वो ऊपर सरफेस पे आने लगा है। तो चिकन ऑलमोस्ट पक चुकी है। ये देखिए लेग पीस बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है। तो यहाँ पे चिकन रेडी है। अब मैं इसे ढककर साइड में रख दूंगी और यहाँ पे चावल को देख लेती हूँ। तो चावल को मैं इस तरह से स्टर कर रही हूँ। चावल हमें 95% तक कुक कर लेना है। तो ये चावल भी हो चुकी है। अब मैं इसे चावल को स्ट्रेन कर लूँगी और इस तरह से अलग पॉट में निकाल रही हूँ। तो अब हमें लेयरिंग करनी है। लेयरिंग करने के लिए मैंने यहाँ पे प्रेशर कुकर लिया है जो कि हेवी बॉटम का है। उसमें मैं बेस में ऑयल डाल रही हूँ। 2 टेबलस्पून ऑयल डाला है मैंने। ऑयल को थोड़ा स्प्रेड कर दूँगी और मैं इसमें डालूँगी फ्राई किए हुए आलू के पीसेस। जो मैंने स्लाइस्ड किया हुआ आलू को फ्राई किया है वो नीचे बेस में डालूँगी। इसके ऊपर से मैं चावल की लेयरिंग लगा रही हूँ। सबसे फर्स्ट लेयर हमें चावल का डालना है। अच्छे से बराबर कर दें चावल को। ऊपर से डालूंगी मैं पुदीना के पत्ते, केसर का दूध डालूंगी और चिकन के पीसेस डाल दूंगी। ग्रेवी के साथ में ही डालूंगी। ऊपर से मैं फ्राई किया हुआ अनियन डाल रही हूँ। गरम मसाला पाउडर स्प्रिंकल करूंगी और आलू की लेयरिंग लगाऊंगी वापस से। पुदीना के पत्ते डाल रही हूँ। चावल की लेयरिंग लगा रही हूँ। चावल से बराबर कर दूंगी। वापस से मैं चिकन पीसेस लगा रही हूँ। तो ग्रेवी के साथ में अच्छे से चिकन पीसेस को डालें।
ऊपर से मैं फ्राइड अनियन डाल रही हूँ, पुदीना के पत्ते डाला मैंने, बचा हुआ गरम मसाला डाल दूंगी मैं, और यहाँ पे डालूंगी मैं फ्रेश क्रीम। तो 2-3 टेबल स्पून अच्छे से फैलाकर डाल दूंगी। और अब मैं केसर वाला दूध डाल रही हूँ उसमें। ऊपर से लेयरिंग करूँगी चावल की, तो चावल को अच्छे से बराबर कर दूँगी। तो ये चावल बराबर कर दिया मैंने। ऊपर से डाल रही हूँ पुदीना, फ्राई किया हुआ अनियन और केसर वाला दूध। तो एक साइड डाल रही हूँ मैं और उस पर से घी डालूँगी। और अब मैं इसकी लिड लगाकर, कुकर का मैंने प्रेशर निकाला हुआ है, तो विसल नहीं लगाया है मैंने। अब मैंने एक हेवी बॉटम का तवा लिया है, उसे फ्लेम पे चढ़ाया हुआ है, गरम कर दिया है, और अब मैंने रख दिया है ये कुकर। तकरीबन आधे घंटे बाद ये अच्छी दम हो चुकी है। लिड खोल कर दिखा रही हूँ मैं। तो माशाल्लाह हमारी बिरयानी दम पे आ चुकी है। और इस तरह से देखिए पूरा अच्छे से दम हो चुका है इस पर। और अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत मज़ेदार, बहुत लाजवाब, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। तो ये बिरयानी रेडी हो गई है। तो ये देखिए चावल कितने खिले खिले हैं। तो इसी तरह से आप चावल पकाएं। तो बहुत ही मज़ेदार बिरयानी हमारी बनकर रेडी हो गई है। तो आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है। तो इस बिरयानी रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलूंगी मैं ऐसे ही बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत दिलचस्प रेसिपी के साथ में नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।